आप थोड़ा सा आगे बैठो। Keep rowing, come on, continue. सीधा कर, stop. All forward. Go, harder boys. सीधा कर, stop. सीधा कर। इधर दे। All forward again. उधर चल। Continue boys, forward. Stop. All forward. स्टॉप। आगे आ रहा है इस सेक्शन का सबसे बड़ा रैपिड, और इस रैपिड का नाम है गोल्फ कोर्स। उधर कंटिन्यू 3 रैपिड है। फर्स्ट गोल्फ कोर्स है, सेकंड क्लब हाउस है, और थर्ड मनी फ्लावर है। चिल्लाना नहीं हुआ, मैं धक्का मार दूंगा पानी में। ऑल फॉरवर्ड अगेन। स्टॉप। रैपिड गोल्फ कोर्स क्रॉस करने के बाद मैं आपको कमांड करूंगा टर्न अराउंड में पैडल इस तरफ से आगे और फेस इस तरफ करना है, ठीक है? और पैडल इस तरफ से करना है फिर, ठीक है? अभी नहीं भाई, अभी नहीं। हाँ, ऐसे। ऑल फॉरवर्ड अगेन। Go, faster boys, faster. Stop भाई, बात बंद कर दो 2 मिनट के लिए। All forward again. Go faster. Go harder. Come on, faster boys. Stop. जल्दी की। अमन तू आगे जा भाई, आगे उनको उठा। सीट में बैठो भाई, सीट में बैठो। कमान फॉरवर्ड अगेन। फेस उस तरफ करो, मिल जाएगा। चलो फॉरवर्ड अगेन। अरे बाकी उस रोड में फॉरवर्ड अगेन। फेस उस तरफ करो भाई, फेस उस तरफ। स्टॉप। ऑल फॉरवर्ड अगेन। Go faster. Stop. मिल गए सब, मिल गए। All forward again. Paddle forward. Stop, paddle, stop.
अरे मिल गया हुआ। बोट पकड़, छोटे बोट पकड़। बॉयज हरी अप कम ऑन। भाई सीट में बैठो जल्दी। मिल गया सब मिल गए। थैंक यू गाइस, थैंक यू सो मच। स्टॉप। आगे पैडल दे छोटे। हाँ भाई एक आगे है, बाकी आगे। स्टॉप। राइट टीम बैक पैडल। ऑल फॉरवर्ड अगेन। बॉयज फॉरवर्ड अगेन। Right team forward, right team. Okay, boys, all forward. वो बोट में अपना बंदा है। चलो बोट में अपना बंदा है। वो आगे भाई, आगे चलाओ ना यार। अरे बंदे को लेना है यार, चलो। Stop!